So today we will continue to study boundary value problem. Yesterday we considered Dirichlet boundary conditions, and today we will take Neumann boundary conditions. So firstly, I am taking wave equation with Neumann boundary condition, and then we will take heat equation. So you have this equation on finite domain. Initial conditions remain same. Initial displacement, initial velocity. And now at left boundary, derivative of u at x equals to 0, and this is derivative of u at right boundary L. So both are 0. So we use separation of variable technique, and we assume that u can be written as x and t, where capital X is a function of independent variable x and t is a function of independent variable t. So compute derivatives. Likewise, we did yesterday. Fit into PD. So you will have UTT equals to C square UXX, or you can write okay, and both sides are independent from each other. Left hand side only depend on x, right hand side only depend on t, and both are equal, so we can take them as a constant lambda. So you have separated the variables. Okay, so firstly we solve x equation. और जो बाउंड्री कंडीशंस हैं वो क्या बनेंगी अब, तो जो यू एक्स होगा दैट विल बी एक्स डैश टी. सो देयरफॉर लेफ्ट बाउंड्री कंडीशन, दिस मीन्स एक्स डैश एट जीरो, सो दिस इंप्लाइज एक्स डैश एट जीरो इक्वल्स टू जीरो. Similarly, right boundary, so this implies x dash at L equals to 0. So likewise before, so due to this derivative will be on x. Okay, so derivative of x at both boundary, that will vanish. So these are two boundary conditions for x. पिछले में simple था x 0 equals to 0, और यहाँ पे derivative आ गया क्योंकि derivative है boundary में with respect to x. Okay? T में तो condition same है जैसे हमने पहले किया था पिछली बार. डेरिवेटिव से ये होगा कि जैसे साइन है तो वो कॉस बन जाएगा, अगर कॉस है तो वो साइन बन जाएगा, बाकी प्रोसीजर सारा सेम है. ओके, सो लाइकवाइज बिफोर वी विल टेक थ्री केसेस. फर्स्ट वन इज लैम्डा इक्वल्स टू जीरो, देन ओडी इज एक्स डबल डैश इक्वल्स टू जीरो, एंड सोल्यूशन इज सी वन एक्स प्लस सी टू.
अब डेरिवेटिव चाहिए तो उसको डिफरेंशिएट कर लो, यूज बाउंड्री कंडीशन. ठीक है, अब चाहे आप राइट बाउंड्री भी यूज करोगे तो ये कांस्टेंट आ गया. ये सो बोथ बाउंड्री कंडीशन गिव्स सी वन इक्वल्स टू जीरो बट यू कैन नॉट फाइंड सी टू. दिस मीन्स ए कॉन्स्टेंट इज ऑल्सो ए सोल्यूशन. Likewise, before there was no solution for lambda equals to zero, but here you have a constant solution. And for simplicity, you can take this constant as one. Any constant you can take. So this means in this case, zero is also an eigenvalue, and constant is a solution. Now, case second, lambda positive. So you can write lambda equal to alpha square for simplification. So what will be differential equation? आवाज आ रही भी तुमको? बीच में बंद हो गई सर. अच्छा, अब आ रही है? Yes, अब आ रही है. ओके, सो तो पॉजिटिव नंबर को हम ये लिख सकते हैं ना उसके, तो क्या आएगा सलूशन जल्दी से बोलो. बाउंड्री कंडीशन डेरिवेटिव की फॉर्म में है. ठीक है, सो अल्फा सी फोर ई पावर माइनस अल्फा एक्स. सो यूज बाउंड्री कंडीशन x dash equals to zero. So alpha c3 minus alpha c4 equals to zero. So c3 equals to c4. And x dash l equals to zero. इससे क्या आएगा? अब c3 c4 तो equal हैं. So you can take alpha c3 outside. e power alpha l minus e power minus alpha l. तो यहाँ से c3 जीरो आ गया. c3 जीरो है तो c4 भी जीरो है. So in that case you get only trivial solution. So only zero is the solution.
and this zero will be solution for this will be solution always a solution for homogeneous equations. तो इसके corresponding आपको non-zero solution नहीं मिल रहा. Now case third, you need to take lambda negative. बताओ solution जल्दी से करो. ये लिख सकते हो आप. दिस इज माई ओडी. वट विल बी द सोल्यूशन? जनरल इक्वेशन लिखोगे तो ये आएगा आर स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इक्वल टू जीरो. सो आर इक्वल टू प्लस माइनस आयोटा बीटा. करो दिखाओ मेरे को कर. बोलो आंसर जल्दी से. कॉस आ जाएगा. कॉस कॉस ऑफ बीटा एक्स एंड साइन ऑफ बीटा एक्स. साइन ऑफ बीटा एक्स. सो डिफरेंशिएट इट टू यूज बाउंड्री कंडीशंस. Let me know the value of the constants. First fit करोगे तो क्या आएगा? C6 zero आ जाएगा. Sin zero तो zero होता है. Cos zero one होगा. तो C6 beta zero. Beta तो non zero है. So C6 will be zero. And another boundary condition gives either C5 zero or बीटा जीरो और साइन बीटा एल जीरो. तो ना तो C5 जीरो होगा. अगर C5 जीरो है तो ट्रिवियल सॉल्यूशन है. बीटा जीरो नहीं है इसका मीनिंग क्या होगा? साइन बीटा एल विल बी जीरो. ओके सो लाइकवाइज बिफोर. सो बीटा एल इक्वल्स टू एन पाई. So beta equals to n pi by l. So finally we conclude all eigenvalue. तो दो केस मिले हैं आपको जिसमें नॉन जीरो सोल्यूशन आ रहा है. लैम्डा नेगेटिव हो सकता है एंड इट कैन बी जीरो. तो मैंने वन तभी लिखा था. अब इसमें सोल्यूशन में क्या बचेगा आपका? कॉस बचेगा ना. कॉन्स्टेंट टाइम्स कॉस. तो कॉस जीरो आपका वन होता है. सो यू कैन कंबाइन बोथ केसेस. इकट्ठा लिख सकते हो इनको आप. सो व्हाट आर द आइगन वैल्यूज? सो फाइनली यू कैन क्लब एवरीथिंग. सो आइगन वैल्यू कौन सी है? जीरो है और बीटा स्क्वायर है. नेगेटिव है तो एन स्क्वायर पाई स्क्वायर बाई एल स्क्वायर. और जीरो वाला केस भी सी के अंदर आ सकता है. आप कंबाइन करके लिख सकते हो. यू कैन एक मिनट ठीक.
Okay, so you can combine these cases together. कैसे कंबाइन करें बताओ. जीरो इसके अंदर ही आ जाएगा ना. लैम्डा इज इक्वल टू माइनस एन स्क्वायर पाई स्क्वायर बाय एल स्क्वायर एन इज इक्वल टू 0 1. तो अगर आप इकट्ठा लिखोगे इनको तो आप एन को वेरी कर दो 0 1 2 3 1 4 ठीक है. एंड सॉल्यूशन क्या बनेगा. सो एक्स इज बीटा जो भी लिखा तुमने C5 cos n pi x by l बीटा था ना बीटा को n pi फिट कर दो and n is 0 1 2 3 so when you take n equals to 0 so x is constant that is corresponding to lambda equals 0 so this is a solution of for x od jo x wali ordinary differential equation thi. अगर आपको पिछले हमने ओडी में पढ़ा था ना आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर हैं अगर आपको ध्यान हो तो अगर आप ये लिखना चाहो कि आइगन वैल्यू क्या है इसकी प्रिसाइसली सो आइगन वैल्यूज दे आर लैम्डा एन पाई बाय एल स्क्वायर एंड व्हाट आर आइगन वेक्टर्स जो बेसिक फंक्शन है विदाउट कॉन्स्टेंट सो दीज आर आइगन वेक्टर इनको हम वैसे ओडी में हम आइगन फंक्शंस बोलते हैं सो दीज आर आइगन फंक्शंस ओके सो नाउ वी सॉल्व द ओडी इन टाइम t double dash minus lambda c square t equals 0. So here you also need to take two cases for lambda equals 0. When lambda equals to 0, so you have t double dash equals to 0. So t is, you can write another constant a0, even jo bhi likhna ho, a0 plus b0 t. Just integrate it twice. And another possibility lambda equals to minus negative वाला possibility है तो उस case में जो solution होगा I'm just writing the solution same ही है वो x double dash बस यहाँ पे वो lambda एक x c square एक extra आ रहा है यहाँ पे तो lambda को आप beta square fit करोगे तो ये beta c ही आ जाएगा same okay so now put everything together aur agar aap us way mein likhna chaho n लगाना चाहो तो n लगा सकते हो बीटा c बीटा की वैल्यू ऑफ फिट कर ही देते हैं बीटा इज n पाई बाय l n पाई बाय l c t So now put everything together. So solution is use superposition principle. तो एक तो lambda equals to 0 था तो t तो उसमें ये आ रहा है a0 plus यानी constant लिखे हैं मैंने a0 plus b0 t अब u क्या है x टाइम t x तो हमने 1 लिया है लैम्डा इक्वल टू 0 के लिए 1 यानी कि कांस्टेंट तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे आप तो आपको यही मिलेगा ठीक है कंपोनेंट वाइज मल्टीप्लाई कर लेना है फिर आपने और बाकी जो लैम्डा की वैल्यू है उसमें t का वैल्यू ये है ठीक है an
और x का वैल्यू ऊपर आपने लिखा, ये कब वेरी, ये कब सॉल्यूशन है, n इक्वल टू 1 से लेके एंड सो ऑन। ठीक है, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या कहता है, सबका लीनियर कॉम्बिनेशन ले लो, मल्टीप्लाई कर लो इनको, देन सम अप। तो ये t वाला लिखा है पहले मैंने, n पाई c t बाई l, दोनों को मल्टीप्लाई करना है ना, साइन n पाई c t बाई l। आप आगे पीछे लिख सकते हो, और x जो x वाला सोल्यूशन था, देखो वैसे तो आ रहा था वो कांस्टेंट आ रहा था ना, अब प्रिसाइसली तो ये है c5। अब आप यहाँ पे एक c5 लिखोगे पहले, cos n पाई x बाई l मल्टीप्लाई करोगे, फिर an और c5 मल्टीप्लाई करो, दिस उसको चाहे नया कांस्टेंट लिखो, फिर bn और c5 मल्टीप्लाई करो, फिर नया कांस्टेंट लिखो, यहाँ पर आप इसको छोड़ ही दो आप, ठीक है, कांस्टेंट यहाँ एडजस्ट हो जाएंगे अपने आप। लिख सकते हैं ना, सो दिस इज अ सॉल्यूशन। अब इन कांस्टेंट्स को आप कैसे निकालोगे, वी यूज इनिशियल कंडीशन, टी में इनिशियल कंडीशन है ना, व्हेन टी इक्वल्स टू जीरो सॉल्यूशन इज फाई ऑफ एक्स। इक्वेशन क्या बनेगी, टी इक्वल्स टू जीरो ए जीरो, जीरो मैंने कांस्टेंट इसलिए लिखा है क्योंकि अगले वाला ए वन ए टू हो जाएंगे, पहले वाला ए जीरो लिख दो, आप कुछ भी लिखो सी बी जो मर्जी लिखो, एंड इक्वल टू वन टू इन्फिनिटी ए एन कॉस एन पाई एक्स बाई एल। कौन सी सीरीज है ये, हाँ जी, और वैसे भी ए जीरो भी इसके अंदर आ जाएगा, अगर आप जीरो से भी शुरू कर सकते हैं, एन जीरो टू इनफिनिटी कॉस जीरो वन होता है, फूरियर कोसाइन सीरीज है ये, नहीं दिस इज फूरियर कोसाइन सीरीज, और दूसरी कंडीशन यू टी एक्स जीरो इक्वल्स टू साई ऑफ एक्स, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, डिफ्रेंशिएट करोगे तो ए जीरो वैनिश हो जाएगा, बी जीरो टी ये बचेगा नेक्स्ट वाला, सो बी जीरो प्लस समीशन एन इक्वल्स टू वन टू इन्फिनिटी कॉस वाई टर्म बचेगी एन पाई सी वाई एल, डेरिवेटिव करना है पहले, फिर टी को जीरो फिट कर देना आपने, सो अब इसमें कॉफिशियंट ये बन गया, कह लो सो बोथ आर फूरियर कोसाइन सीरीज एंड यू कैन फाइंड कॉफिशियंट फ्रॉम फूरियर सीरीज, सो बोथ आर फूरियर कोसाइन सीरीज एंड कॉन्स्टेंट्स कैन बी evaluated from these series. क्या वैल्यू होगा ये n का, कल लिखा था भूल गया, टू बाई एल जीरो टू एल फाई एक्स साइन की जगह कॉस आ जाएगा, ठीक है इंटीग्रल है ना, सॉरी सेम है, ठीक है, तो जो ए एन और बी एन होंगे वो इस फार्मूले से मिलेंगे, टू बाई एल जीरो टू एल जो भी आएगा फाइव और साई साथ में कॉस और साइन, सॉरी कॉस को साइन कॉस आ जाएगा, और जब आपने एग्जांपल सॉल्व करने हैं
तो कई बार आपको डायरेक्टली सीरीज दे रखी होगी, जैसे ये है सॉल्व यू टी टी माइनस फोर यू एक्स एक्स इक्वल्स टू जीरो, जीरो टू पाई टी पॉजिटिव। और एग्जाम के लिए आप ये फाइनल फार्मूला, यू कैन रिमेम्बर दिस फार्मूला, ठीक है, ये फार्मूले फाइनल आप ध्यान रख सकते हो, यू कैन यूज डायरेक्टली प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग, यू कैन यूज डायरेक्टली दिस फार्मूला। अगर स्टैंडर्ड केस है, चेक द कंडीशंस, तो ये स्टैंडर्ड केस ही है, so with the usual notation, so you have l equals to pi, c square 4 है तो c आपका 2 है, initial displacement u x 0 उसको मैंने phi लिखा था, phi क्या है आपका 3 cos x and psi x is 1 minus cos 4x, this is initial condition, और boundary तो 0 है ही आपका, so you have same situation here, तो solution क्या मिलेगा, we will write just direct formula, uxt, जो final formula था, ए एन कॉस एन पाई सी टी बाई एल प्लस बी एन साइन एन पाई सी टी बाई एल देन कॉस एन पाई एक्स बाई एल। अच्छा एल को भी वैल्यू डाल ही देते हैं, एल आपका पाई है, एक लाइन और लिख लो आप, एल पाई है तो क्या बनेगा, ये ए एन कॉस एन सी टी है ना, प्लस बी एन, एल इक्वल टू पाई कैंसिल हो जाएगा एन सी टी, एंड कॉस एन एक्स, सो दिस इज द सॉल्यूशन where, अब conditions लिख दो आप, when t equals to 0, जैसे ये लिखा था ऊपर, अपने t के 0 फिट कर दो, तो phi और psi लिख दो, phi 3 cos x है, और derivative इसका 1 minus 4 cos x, so using initial condition, so you have 3 cos x equals to a 0 plus and 1 minus cos 4x is b0 plus 2n bn cos nx, ठीक है, ये चीज लिखी है दोबारा से मैंने, ये वाली ये conditions, t को 0 फिट कर दो इसमें, t equals to 0 तो ux 0 that is 3 cos x, एक बार डेरिवेटिव कर दो इसका यू टी है ना, देन टी इक्वल टू जीरो दैट इज 1 माइनस कॉस 4x। अब जो आपकी इनिशियल कंडीशंस हैं इसमें फायदा क्या है कि वो ऑलरेडी कोसाइन सीरीज दे रखी है, तो क्या आंसर होगा, a0 की वैल्यू 0, अगर आपको कोई पूछे कि cos x की फूरियर सीरीज क्या होगी, तो cos फूरियर सीरीज होती क्या, आप साइन और कॉस में तो लिखते हो, तो कहने का मीनिंग है ये फूरियर सीरीज दे ही रखी है आपको। अब कांस्टेंट दोनों साइड को कंपेयर कर लो, कांस्टेंट टर्म तो इसमें है ही नहीं, तो ए जीरो कितना होगा, मतलब ये कॉस एक्स एन एक्स है ना, तो कॉस वन का वन के कोरस्पोंडिंग है ये,
So from this Fourier series, you have a1 equals to 3. Coefficient है ये 3. और बाकी जो सारे a n हैं, ठीक है? 0, 1, 2, 3 सारे, sorry 0, 2, 3 सारे, वो 0 हैं. और second से, ये 1 है, constant term मिल गया आपको. V0 equals to 1. और एक cos 4 है, तो b n cos n x, तो ये fourth वाली term है ये, नहीं? n equals to 4, यानी कि ये चीज है आपके पास, n equals to 4, तो आ जाएगा 8 b 4 cos 4 x. तो b4 इतना आ गया आपका माइनस वन बाई एट, और वो जो बाकी bn है सारे, b0 मिल गया, b4 मिल गया, बाकी b1 यानी कि bn नॉट इक्वल्स, सॉरी ऐसे नहीं लिखेंगे, bn इक्वल्स टू 0 कब, व्हेन n नॉट इक्वल टू 0 एंड 4, सो बाकी सारे कोफिशिएंट 0 हैं. So final solution u x t a 0 value डाल दो इसमें सीरीज के अंदर, a 0 plus b 0 t, ठीक है, b 0 1 है तो t, उसके बाद a 1 में a 1 वाली टर्म आएगी 3, क्या वैल्यू आएगी आपकी, a1 equals to 3, n equals to 1, 3 cos 3t into cos x, 3 cos 3t into so cos c की वैल्यू भी नहीं डाली हमने, c कितना था, c 2 सर, हाँ तो इसको 2, सॉरी यहाँ c की वैल्यू भी डाल दो फिर यहाँ पे ना, तो 2 n t कर दो उसको ना, 2nt, c में 2 है ना, 2nt कर दो, तो ये 2, 4 बन जाएगा ना, sorry, n equal to 1 है, तो 2t बन जाएगा, है ना, 2t, और cos साथ में nx है, तो cos x, फिर अगला b4 वाली सीरीज आएगी, b4 minus 1 by 8 है, 4th term आएगी, तो sin 2 times 4t, sin 8t, और cos 4x, कौन से के लिए लिखा है आपने, ये n 4 के लिए लिखा है, ये n 1 के लिए लिखा है, और ये कांस्टेंट वाली टर्म जो शुरू वाला. सो दिस इज आवर फाइनल आंसर, ठीक है, ये ध्यान रखना है, इसमें आप एवल्यूट नहीं करना. अगला एग्जांपल हम लेंगे जिसमें यू नीड टू एवल्यूट, मान लो ये अगर कंडीशन ये होती कि ये कहता कि इसकी बजाय ये दे देता आपको कुछ ऐसा, तो फिर तो ये तो फूरियर सीरीज नहीं है, यू हैव टू एवेल्यूट बाय डेफिनेशन, बट इसने अगर साइन कॉस दे रखे हैं, दिस मींस यू हैव फूरियर सीरीज, और अगर साइन कॉस मतलब कुछ और नहीं देखना, जैसे आपको कॉस की पावर 4 हो, या तो फिर इसको आप चेंज करो, ये भी मतलब कॉस फूरियर सीरीज क्या है, कॉस एन एक्स साइन एन एक्स, अगर इस फॉर्म में है देन यू कैन डू, यू कैन कंपेयर बोथ साइड्स, यू कैन राइट डायरेक्ट कोएफिशिएंट्स. सो इन द सेम फैशन यू कैन सॉल्व हीट इक्वेशन, एनी डाउट इन दिस, any doubt? No? Okay, so in the same fashion you can solve heat equation.
करोगे ट्राई इसको? सो यू हैव यू टी माइनस के यू एक्स एक्स इक्वल्स टू जीरो. आई एम क्विकली राइटिंग इट. सो इन दिस यू रिक्वायर ओनली वन इनिशियल कंडीशन एंड boundary conditions are zero, and these are Newman condition in term of derivative. So if you let u equals to x times t, then you got this one. Likh loge? तो दो ओडी बनेंगी. फर्स्टली एक्स डबल डैश माइनस लैम्डा एक्स इक्वल्स टू जीरो. तो लैम्डा जीरो लेना है पहले आपने. क्या एक्सपेक्ट करते हो? पुराना केस ही है, बिल्कुल सेम है. एक्स इक्वेशन तो सेम है आपके पास. देखो एक्स इक्वेशन सेम है, कंडीशंस भी सेम है. So what you get? जो वेव में था सेम चलेगा. जो इसकी बाउंड्री कंडीशन बनेगी, इसमें बाउंड्री कंडीशन लिखोगे x डैश जीरो एक्स डैश एल, वो भी जीरो आ जाएगा. तो फॉर लैम्डा इक्वल टू जीरो एक्स इक्वल टू कॉन्स्टेंट. फिर आप लैम्डा लेना पॉजिटिव, लैम्डा को अल्फा स्क्वायर. तो जीरो सॉल्यूशन मिलेगा. एक्स इक्वेशन सेम है, सो यू कैन राइट सेम एज वेव. जस्ट सेम चीज फिट कर देनी आपने. सो थर्ड केस, when lambda is negative, you can let lambda equals to minus beta square and solution is c5 cos beta x plus c6. c5 क्यों लिखा है मैंने? पहले जीरो में c1 c2, फिर c3 c4, फिर c5 c6. ठीक है, c6 sin beta x. और कंडीशन यूज करनी है आप एक्स डैश भी लिख लो साथ के साथ, या कर लोगे सेम ही आंसर आना है. करना है इसको सेम है, सेम एज वेव. तो जो आइगन वैल्यू होंगी सेम सेम वे में करना, माइनस एन पाई बाई एल स्केयर. और जो आइगन फंक्शंस होंगे दे आर कॉस एन पाई एक्स बाई एल, एन इज जीरो वन टू थ्री, सेम एज वेव इक्वेशन. सो नाउ वी सॉल्व अनदर इक्वेशन विच इज टी डैश इक्वल्स टू लैमडा के टी. सो फॉर लैमडा इक्वल्स टू जीरो, t dash equals to 0, this implies t equals to constant. Constant को आप लिखना चाहो तो आप a0 लिख सकते हैं. फिर आपने lambda negative के लिए चेक करना है, उसमें आपने lambda को लिखना है minus beta square. So we have solution. ये variable separate होके हो जाएगा, tt equals to a e power minus n pi by l square kt. beta की वैल्यू फिट कर देना n pi by l square, beta आएगा यहाँ पे, t n t लिख सकते हो उसको. फिर मल्टीप्लाई कर लो, सो फाइनली u x t कॉन्स्टेंट. जीरो के लिए करोगे तो t भी कॉन्स्टेंट है,
और x भी कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट कांस्टेंट मल्टीप्लाई करके अब नया कांस्टेंट a जीरो, फिर वन से लेकर इन्फिनिटी तक आपका ये आ रहा है, टी वाला ये आ रहा है, और जो x वाला था वो cos n पाई x बाई एल। नाउ यूज इनिशियल कंडीशन which is u x 0 equals to phi of x. So a 0 plus t को 0 फिट कर दो तो e की पावर माइनस t 0, e की पावर 0 1 बन जाएगा. So which is Fourier कोसाइन सीरीज. लिखना चाहो तो आप लिख लो कॉन्स्टेंट की जो वैल्यू आएगा, ए जीरो की वैल्यू क्या आएगी, वन बाई एल जीरो टू एल फाइव एक्स डी एक्स, और जो बाकी है टू बाई एल ए एन की वैल्यू टू बाई एल जीरो टू एल phi x multiplied by cos n pi x by l dx. So these are Fourier coefficients you can compute. So theory of boundary value problem for both heat and wave is same. और अगर आपको ध्यान हो पिछले चैप्टर से, जब हमने हीट का सोल्यूशन लिखा था, हीट का नॉर्मल सिंपल का, इसका याद है फंडामेंटल सोल्यूशन में क्या आया था, ई की पावर माइनस ये आया था ना फैक्टर, यहां भी आ रहा है ई की पावर माइनस टी समथिंग, ई की नेगेटिव आ रहा था ना, नेगेटिव स्केयर कुछ आ रहा था वहां पे, एक्स माइनस वाई स्केयर बाई फोर के आ रहा था, ये ध्यान है e की पावर नेगेटिव स्केल, जैसे जैसे t बढ़ेगा, देखो cos तो बाउंडेड है, जैसे जैसे t बढ़ेगा टाइम बढ़ेगा तो ये एक्सपोनेंशियली डिक्रीज करेगा, और ये प्रैक्टिकली ट्रू भी है. अगर आपने हीट दिया है किसी, मान लो यू हैव अ रॉड, उसको हीट दिया है और कोई सोर्स नहीं है, तो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा हीट अपने आप डिक्रीज होगा, और e पावर माइनस एक्स स्केल मतलब एकदम से डिके होगा, डिके, और कॉस तो ये बाउंडेड फंक्शन है. तो बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम में भी